स्वामी जी, इन दिनों लंग्स पर भी मौसमी परेशानी काफ़ी ज़्यादा हावी हो गई है। सेहतमंद लोग भी कफ खांसी से परेशान हैं, तो एलर्जी, सिर में चक्कर, सुस्ती की शिकायत भी करते हैं। उनको क्या करने की ज़रूरत है इस बीच? मैंने सोचा लंग के ऊपर मौसमी, मैंने सोचा मौसमी फल आ गया तो ये मौसमी जो वेदर, मौसमी माने वेदर से रिलेटेड जो प्रॉब्लम होती है, तो फिर सुस्ती आ जाती है। तो सेहतमंद लोगों का स्वामी जी अगर ये हाल है तो आलसी जीव जंतु क्या करते होंगे? तो उसके लिए एक तो थोड़ा वेग पूर्वक ऐसे करें, वेग पूर्वक भस्त्रिका करें, वेग पूर्वक कपालभाति करें, सब सुस्ती हट जाएगी, चुस्ती आ जाएगी, एलर्जी हट जाएगी, एनर्जी आ जाएगी, निर्बल बलवान बनेंगे, रोगी योगी निरोगी उपयोगी बनेंगे। ये कपालभाति, फिर ये अनुलोम विलोम, ये थोड़ा लंबा करना है। और सिर में दर्द हो तो सिर में दर्द का एक कारण होता है कफ, कोल्ड, ये सब जम जाता है, उससे होता है। तो उसमें तो अणु तेल, षडबिंदु तेल या सरसों के तेल में थोड़ा सा अजवाइन, थोड़ा सौंठ, हल्दी, अदरक, थोड़ा सा उसके अंदर लहसुन, इसको पका करके फिर रख लो, उसको नाक में डालें। ये कफ कोल्ड वालों के लिए। और जिनकी पित्त की प्रकृति होती है उनको बादाम रोगन नाक में डालना चाहिए। सिर में दर्द होगा ही, बहुत ज़्यादा सिर में दर्द होता है तो मेधाउटी मेमोरी ग्रिड भी देते हो, एक अलग बात है। बाकी जो उपाय बताए ना, बड़ा ज़बरदस्त। वैसे जल नीति, सूत्र नीति भी हम बहुत करवाते हैं, उसका भी बड़ा अद्भुत लाभ होता है। ये छोटे छोटे उपाय कर ले। सिर दर्द के लिए यहाँ से थोड़ा दबा ले, यहाँ से दबा ले, यहाँ से थोड़ा, यहाँ भी चेहरे पर फेशियल मसाज कर ले थोड़ा, सरसों के तेल से, तिल के तेल से, अणु तेल से। और जिनको बहुत ही भयंकर सदियों पुराना, मतलब सदियों पुराना मतलब जेनेटिक है, कफ कोल्ड की प्रॉब्लम, और 2-2, 3-3 दशक से जिनको कफ कोल्ड चल रहा है, उनको फिर ज्योतिष्मती तेल डाल देते हैं। और अकेला ज्योतिष्मती झिलता नहीं है, बहुत भयंकर खकाटा उठता है, तो फिर थोड़ा अणु तेल डालते हैं। अणु तेल और ज्योतिष्मती दोनों मिला करके डाल देता है, एकदम क्लीन हो जाता है साहब। थोड़ा और ऑयलिंग और ग्रीसिंग होती रहनी चाहिए। थोड़ा पतंजलि बाम थोड़ा लगा। स्वामी जी कार्यक्रम के अगले पड़ाव की तरफ चलें, उससे पहले बस एक स्टडी और है, जरा उस पर मैं आपको ओपिनियन ले लूं। प्रदूषण की वजह से स्वामी जी लोगों का बीपी भी हाई हो रहा है, जिससे शरीर पर सिर से लेकर पैर तक एक तरह का खतरा बना रहता है हाई बीपी की वजह से। तो ये पोल्यूशन की वजह से बीपी कैसे बढ़ रहा है, उसको कंट्रोल कैसे करें, उसके बाद आगे बढ़ते हैं। तो अनुलोम विलोम करें और भ्रामरी उद्गीत करो भाई। कुंदन जी और सुरेश जी, आप तो उधर पूजा कर लेंगी। ओम अनुलोम विलोम और शीतली शीतकारी। कफ कोल्ड में ऊंचाई भी फायदा करता है, ये तो भूल ही गया था मैं। कफ कोल्ड, स्नोरिंग, स्लीप एपनिया हो तो उसमें नस और ऊंचाई बड़ा अच्छा काम करता है। और बीपी बढ़ने में शीतली शीतकारी, कफ वाले ऊंचाई, सिंहासन, और बीपी वाले शीतली शीतकारी। और ये पॉइंट दबाए ये। और इसमें भी जो रिंग फिंगर का टॉप और अंगूठा है ना, ये 2 मेन है। ये दोनों हाथों में, दोनों पैरों में सेम, अंगूठे के टॉप पर और बीच में, और रिंग फिंगर के टॉप पर ऐसे, यहाँ और यहाँ, ये करें। और मुक्तावती बीपी ग्रिड ले लें। कफ कोल्ड की प्रकृति है तो लौकी का जूस मत पीना। लौकी का जूस ठंडा होता है, इसलिए कफ कोल्ड वालों को, अर्थराइटिस वालों को नहीं पीना। ये भी एक फैक्ट चेक बताना पड़ेगा एक दिन। कफ कोल्ड वालों को और दर्द वालों को, अर्थराइटिस वालों को लौकी का जूस नहीं पीना चाहिए। और कड़वी लौकी का जूस तो एक दिन बताया था हमने, वो तो मार देता है आदमी को, वो तो कभी नहीं पीना चाहिए। बाकी के लौकी का जूस, पेठे का जूस, कद्दू का जूस, ये दूधी बोलते हैं, दूधी भोपला बोलते हैं, दूधी बोलते हैं, सोरेकाई बोलते हैं साउथ में। तोरी को हिरेकाई, लौकी को सोरेकाई। ये जूस बड़ा जबरदस्त होता है। इंडिया टीवी हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें इंडिया टीवी न्यूज़ गूगल प्ले स्टोर या ऐप स्टोर पर।